तन जितना घूमता रहे उतना ही स्वस्थ रहता है और मन जितना स्थिर रहे उतना ही स्वस्थ रहता है। जीवन में श्वास और विश्वास की एक समान जरूरत होती है। श्वास खत्म तो जिंदगी का अंत और विश्वास खत्म तो संबंधों का अंत। जिंदगी को हमेशा मुस्कुराकर गुजारो क्योंकि आप नहीं जानते ये कितनी बाकी है। समय और जिंदगी दुनिया की सर्वश्रेष्ठ शिक्षक है। जिंदगी समय का सदुपयोग सिखाती है। समय हमें जिंदगी की कीमत सिखाता है। आप इंसान का असली रंग तब देखते हैं जब आप उसकी किसी काम के नहीं रहते। लोग सदा पीछे की तरफ देखता है, चिंता सदा इधर उधर देखती है, लेकिन विश्वास हमेशा आगे की ओर देखता है। रिश्ते निभाने के लिए बुद्धि नहीं दिल की शुद्धि होनी चाहिए। समझदार इंसान की गई उस मिनट की बात हजारों किताबें पढ़ने से बेहतर होती है। जिंदगी को खुली किताब मत बनाइए क्योंकि लोगों को पढ़ने में कम पन्ने फाड़ने में ज्यादा मजा आता है। दुख का एक मूल कारण है अपनी तुलना दूसरे से करना। किसी से रूठो तो संभल कर रूठना क्योंकि आजकल मनाने का नहीं छोड़ देने का रिवाज है। ठोकर लगकर गिरने पर दोबारा उठ सकते हैं मगर लोगों की नज़रों में गिरने पर दोबारा उठना नामुमकिन होता है। मुश्किल वक्त में खुश रहना महान बनाता है। सही वक्त पर निर्णय लेना अच्छा इंसान बनाता है। जीवन में सबके साथ समझौता कर लेना मगर कभी अपने सपनों के साथ समझौता मत करना। जीवन में अगर सफलता चाहती हो तो लोगों की बातों पर कम और अपने काम पर ज़रा ध्यान दो। अपनी हैसियत का कभी घमंड मत करना क्योंकि ऊंची उड़ाने जमीन से शुरू होकर जमीन पर आकर ही पूरी होती है। आपके क्रम ही आपके व्यक्तित्व का निर्माण करती है। एक ही बात से कोई तीर बनाकर घायल करता है तो कोई बांसुरी बनाकर सुर भरता है। शब्द भी एक भोजन है। अगर खुद को अच्छा ना लगे तो दूसरों को भी मत परोसिए। अपनी बातों को इतना मधुर जरूर रखें कि कल अगर उन्हें वापस लेना पड़े तो कड़वी ना लगे। किसी की गलतियों को बेनकाब ना कर, ईश्वर देख रहा है तो हिसाब ना कर। यदि कोई गंभीरता से आपके जीवन का हिस्सा बनना चाहता है तो वो ना कोई बहाना ढूंढेगा और ना कोई कारण। जो आप कल पूरा नहीं कर सके उसका अफसोस करते हुए मत जागिए। आज आप क्या हासिल कर पाएंगे इसके बारे में सोचते हुए जागिए। सारी उम्र हम अपने शरीर को सुवारते रहते हैं लेकिन अपने कर्मा को नहीं, जिनका हिसाब हमें भगवान को देना होता है। उनके प्यार की हमेशा कदर करो जो आपकी गलतियां भुलाकर भी आपको प्यार से बुलाते हैं।